Welcome to the poem, The Election, by Sitakant Mahapatra, Video 2. Kavi Sitakant Mahapatra Dwara Rachit, Kavita, The Election, ke dusre video mein aapka swagat hai. In the first video, we have seen lines 1 to 10, which are the first two stanzas of the same poem, in which the poet has talked about the election campaign coming to the village and what are the expectations and experiences of the people who have come in the election campaign rally. Pehle video mein हमने पहले दो स्टैंजास देखे हैं जो लाइन 1 से 10 तक कवर करते हैं. उन पहले दो स्टैंजास में हमने देखा है कि गांव में रैली आई है इलेक्शन कैंपेनिंग के लिए. उस रैली में आए हुए इलेक्शन रिप्रेजेंटेटिव्स के अनुभव क्या हैं, उनकी लोगों के साथ एक्सपेक्टेशंस किस तरह की जुड़ी हुई हैं और वो किस तरह लोगों के साथ एक तालमेल बिठाने की कोशिश करते हैं. नाउ इन कंटिन्यूएशन विद द फर्स्ट वीडियो, लेट अस सी द ओरिजिनल लाइंस इन द सेकेंड वीडियो, विच आर लाइन 11 ऑनवर्ड्स. आइए कविता की मूल पंक्तियां देखते हैं जो कि लाइन 11 से शुरू होती हैं. अब सेकेंड वीडियो में, द कोल्ड ग्रैंड चिल्ड्रन अवेकन इन योर हार्ट एज यू डिसर्न म्यूटेड एलिगरीज ऑन आर एशन फेसेस. हियर द ग्रेट पर्सुएडर्स आर लिटिल थिंग्स एंड नॉट सो हिडन, चीप प्लास्टिक, चीपर नायलन, डार्क ग्लासेस टू ब्लॉट आउट सन. विद वन फुट इन हंगर एंड द अदर इन द सोल, यू मेक योर डिसीजन द एंग्विश ऑफ चॉइस. Stanza third onwards, we see that the narrator of the poem says to the villagers that the cold grandchildren awaken in your heart. When we come and talk to you about a better world, a life which would be better than what you are living today, you are reminded of your cold grandchildren, the grandchildren whom you have lost to natural calamities, to famine, to natural disasters. यहां वक्ता बोलता है कि जब हम इलेक्शन कैंपेन के संदर्भ में बात करने आते हैं तो तुम्हें अपने वो नाती पोते याद आते हैं जो कि किसी प्राकृतिक आपदा में या भूखमरी में या किसी भी तरह की विपरीत परिस्थिति में मारे गए हैं. अवेकन इन योर हार्ट, ऑल ऑफ अ सडन दे आर अवेकन्ड इन द फॉर्म ऑफ द फीलिंग्स इन योर हार्ट. वो मन के अंदर भावना के रूप में, संवेदना के रूप में जागृत हो उठते हैं, जी उठते हैं. As you discern muted allegories on our ashen faces, as you discern, as you village people see with a certain amount of effort, you are looking at us with great effort. तुम हमें बहुत ध्यान से प्रयत्नपूर्वक देख रहे हो. And what you can see, muted allegories on our ashen faces. Our faces have become dark due to the scorching heat because we are not habitual of walking
or exposing ourselves to such heat or such tough climatic conditions. That is the reason why our faces have become ashen. Here, he tries to tell the people that they are not comfortable in the process of this campaign, but they are, because they have a purpose of winning the election, that is why they are here to talk to them. यहाँ वक्ता बोलता है कि जब तुम हमें इतने ध्यान से देखते हो, हम क्या स्कीम लेकर के आए हैं, हम क्या ड्रीम्स लेकर के आए हैं तुम्हारे लिए, तो तुम ये देख पा रहे हो कि हमारे चेहरे धूप में झुलस करके कैसे राख जैसे डार्क कलर के हो गए हैं, और साथ में हम लोग तुम्हारे लिए म्यूटेड एलेगरीज लेकर के आए हैं, ऐसी स्टोरीज लेकर के आए हैं, ऐसे ड्रीम्स लेकर के आए हैं जो कि तुम्हें समझ में ही नहीं आता कि कभी सच होंगे या नहीं होंगे. यू हैव डाउट्स अबाउट दैट ऑल्सो. हियर द ग्रेट पर्सुएडर्स आर लिटिल थिंग्स एंड वी आर द ग्रेट पर्सुएडर्स हु आर पर्सुएडिंग यू to do something for the country, for the sake of the government, or for a better and bright future. We persuaders, we are reduced to little things. यहाँ हम तुम्हें तुम्हारे सामने बड़े बड़े सपने, बड़ी बड़ी schemes, बड़ी बड़ी योजनाएं लेकर कर आते हैं, और वो सब तुम्हारे सामने बहुत छोटी हो जाती हैं. Not so hidden. There is actually nothing that we can hide from you or we can conceal from you, because it is very obvious to you. In the course of time, you people also have seen these realities. Here he shares this sentiment with the villagers that you people are quite aware of what are the dreams and how true they are. Like it is more of theory and less of something that would materialize in the form of something practical or concrete. यहाँ वक्ता ये बात शेयर करता है गांव वालों के साथ, गांव के वोटर्स के साथ, कि तुम लोगों से भी ये सच छुपा हुआ नहीं है कि जो योजनाएं हम लेकर आते हैं तुम्हारे सामने, वो योजनाएं कितनी सफल होती हैं, उन योजनाओं का भविष्य क्या होता है, वो योजना आज किस रूप में सामने आ रही है और कल उसका क्या हो जाएगा, एज अ वोटर तुम्हें भी मालूम है. लेकिन फिर भी हम लेकर के आए हैं तुम्हारे लिए चीप प्लास्टिक, चीप नायलन, डार्क ग्लासेस टू ब्लॉट आउट सन. Still, to lure you people, to lure you voters, or to make friends with you people, तुम लोगों के प्रति दोस्ताना हाथ बढ़ाने के लिए, सौहार्दपूर्ण सामंजस्य स्थापित करने के लिए, हम तुम्हारे लिए उपहार स्वरूप कुछ चीजें लेकर आए हैं, और वो उपहार क्या है? चीप प्लास्टिक, बहुत ही सस्ते किस्म के प्लास्टिक के बने हुए खिलौने हैं, प्लास्टिक की बनी हुई वस्तुएं हैं, जिनसे हम तुम्हें गिफ्ट में देकर ये एक्सपेक्ट करते हैं कि तुम हमारे इन चीप प्लास्टिक टॉयज और चीप प्लास्टिक इल्यूजनमेंट्स को ले लो और अपना बेहद कीमती वोट हमें दे दो. एंड चीपर नायलन, एंड वी ब्रिंग नायलन थिंग्स फॉर यू, स्मॉल नायलन गिफ्ट्स फॉर यू. नायलन से बनी हुई छोटी छोटी चीजें हम तुम्हारे लिए लेकर के आए हैं ताकि हम तुम्हें वोट देने के लिए प्रेरित कर सकें, या तुम्हारे मन में ये भावना प्रेरित पैदा कर सकें कि तुम्हारा वोट हमें ही मिल जाए. डार्क ग्लासेस टू ब्लॉट आउट सन, एंड द डार्क ग्लासेस टू ब्लॉट आउट सन, एंड बिकॉज वी पीपल आर नॉट हैबिचुअल ऑफ दिस स्कॉर्चिंग हीट, वी हैव पुट ऑन डार्क ग्लासेस. एट द सेम टाइम वी हैव ब्रॉट सम टॉय ग्लासेस फॉर यू एंड योर चिल्ड्रेन एज वेल. हम यहाँ धूप के चश्मे लेकर के आए हैं और तुम्हारे लिए भी टॉयज में हम इस तरह के डार्क ग्लासेस लेकर के आए हैं जिनको पहन करके तुम और तुम्हारे बच्चे थोड़ी देर के लिए एक ऐसी सिचुएशन में ट्रांसफर हो जाएं, ट्रांसपोर्ट हो जाएं, जहां तुम्हें लगे कि वी आर फ्रेंड्स, वी आर वन. टू ब्लॉट आउट सन, व्हाई? टू ब्लॉट आउट द सन, द हीट ऑफ द सन इज वेरी स्ट्रॉन्ग, वेरी स्कॉर्चिंग, एंड वी हैव कम, वी आर ट्राइंग टू यूज दीज डार्क ग्लासेस इन टू ब्लॉट आउट द स्कॉर्चिंग हीट. हम इन धूप के चश्मों के माध्यम से सूरज की तीक्ष्ण धूप
को बचाने की कोशिश करते हैं, अपनी आंखों को बचाने का प्रयास कर रहे हैं. विद वन फुट इन हंगर एंड द अदर इन द सो यू मेक योर डिसीजन द एंग्विश ऑफ चॉइस. With one foot in hunger. Now these last lines of the poem contain the soul of the whole sentiment that Sitakant Mahapatra wishes to share with the readers. He says, with one foot in hunger, the village voter is in a state of starvation. गांव का वोटर भूख से पीड़ित है. One foot in hunger and the other in the soul. And the other foot is in the soul. उसका एक हिस्सा भूख में है, उसका दूसरा हिस्सा उसकी आत्मा उसको ये प्रेरित कर रही है कि एक नागरिक होने के नाते उसके पास वोटिंग राइट्स हैं. और वोटिंग राइट्स का मतलब है सरकार बनाने का अधिकार, और वो अधिकार कोई छोटा मोटा अधिकार नहीं है. तो यहाँ पर सीताकांत महापात्र ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि एक वोटर की दुविधापूर्ण स्थिति कैसी हो जाती है कि उसका एक पैर भूख में है, दूसरा पैर उसकी अंतरात्मा से संबंधित जो हिस्सा है उसका वो इस बात में अटका हुआ है कि वो एक वोटर है और उसका वोटिंग राइट सरकार बनाने में कितना बड़ा रोल प्ले कर सकता है. यू मेक योर डिसीजन एंड इन दिस फ्रैगमेंटेड सिचुएशन यू मेक योर डिसीजन. और इसी तरह की छिन्न भिन्न अवस्था में तुम अपना डिसीजन लेते हो, तुम अपना निर्णय लेते हो कि तुम्हें वोट कास्ट करना है, किसको करना है, क्यों करना है, कौन हमारी, कौन सा प्रतिनिधि हमारी भूख को एड्रेस करेगा, कौन सा प्रतिनिधि हमारे हायर ड्रीम्स को एड्रेस करेगा, सच क्या है, कौन कितना सच्चा है, कौन पॉलिटिशियन कितना अपने वादे पर खरा उतरने वाला है. तुम इस बहुत बड़ी विपदा की चपेट में आ चुके हो. यू मेक योर डिसीजन और उस समय पर तुम एक डिसीजन लेते हो. द एंग्विश ऑफ चॉइस एंड यू अंडरगो द एंग्विश, यू अंडरगो द पेन एंड द पेन इज दैट यू हैव टू मेक अ चॉइस टू योरसेल्फ. तुम्हें खुद को अपने आप के सामने एक निर्णय लेना है कि क्या चूज करना है, जो प्रतिनिधि एक चीज दे दे या वो प्रतिनिधि जो दूसरी चीज दे दे. और जो सोच कर रहे हो वो सच्चा कितना होगा ये भी डिसीजन तुम्हारा ही है. और क्योंकि तुम दोनों की वास्तविकता जानते हो, तुम हर प्रतिनिधि की वास्तविकता जानते हो, तुमने अपने जीवन काल में कई इलेक्शन देख लिए और हर इलेक्शन के बाद का क्या हाल होता है वो भी देख लिया है, इसलिए तुम उस एंग्विश उस वेदना की चपेट में भी हो. Let us see the glossary of important words and phrases of the second part of the poem. आइए अब कुछ important words और वाक्यांश देखते हैं. The cold grandchildren, the grandchildren who died due to starvation, or those who survived but exist with subdued personalities. As they know, they can't demand or expect much from the representatives. भूख से त्रस्त होकर मरने वाले नाती पोते या दमित व्यक्तित्व वाले नाती पोते जिन्हें पता है कि वे इन प्रतिनिधियों से अधिक की आशा नहीं रख सकते हैं. Awaken the act of starting to feel or understand something, the start of a feeling, etc., a moment when somebody notices or realizes something for the first time. Pratham bar kuch anubhav hone ka kshan, kisi bhavna
या समझ के सक्रिय होने की क्रिया, कुछ महसूस होने की क्रिया. Discern, see something effortfully, थोड़ा प्रयत्न पूर्वक और स्पष्ट देखना. Muted, feelings not strongly expressed, मनोभाव या प्रतिक्रिया जो प्रबलता पूर्वक व्यक्त नहीं की जा सकी, अप्रबल या मंदित. एलिगरी, अ स्टोरी, प्ले, पिक्चर एटसेट्रा इन विच ईच कैरेक्टर और इवेंट इज अ सिंबल रिप्रेजेंटिंग एन आइडिया और अ क्वालिटी सच एज ट्रुथ, ईविल, डेथ एटसेट्रा. द यूज ऑफ सच सिंबल्स. प्रतीक कथा, प्रतीक चित्र आदि जिसमें अमूर्त भाव जैसे सत्य, प्रेम, धैर्य आदि सजीव पात्र के रूप में आते हैं या चित्रित होते हैं. आ एशन फेसेस, द पॉलिटिशियंस एंड पार्टिसिपेंट्स ऑफ द कैंपेन रैली हैड एशन फेसेस ड्यू टू द स्कॉर्चिंग हीट ऑफ द सन. Very pale, without color, because of illness or fear. The poet Sitakant Mahapatra refers to the pale and colorless faces of the rally participants versus the poverty-ridden villagers. चुनावी जुलूस में भागीदारी करने वाले सदस्यों के चेहरे कड़ी धूप से झुलस से गए थे. कवि महापात्र ने चुनाव प्रक्रिया में झुलसे हुए चेहरों व दरिद्रता की चपेट में आए हुए ग्रामीण वोटर के चेहरों की ओर तुलनात्मक संकेत किया है. पर्सुएडर्स, persons who persuade or incite someone to do something or agree with something of their choice. Raji karke ya mana kar apna kaam karwa lena ya apni baat manwa lene wale vyakti. Cheap plastics, cheaper nylons, dark glasses. The candidates who come seeking votes lure the voters by offering them cheap gifts made of low grade plastic or nylon or very cheap sunglasses to protect their eyes from sun glare. This is only to elude them and seek their votes. वोट मांगने आए हुए प्रत्याशी ग्रामीण मतदाताओं को बेहद सस्ते प्लास्टिक के उपहार, निम्न कोटि के नायलन के उपहार अथवा सूर्य की तीक्ष्ण गर्मी से बचाव हेतु धूप के चश्मे देते हैं. ये सभी प्रयास मतदाताओं को भ्रमित करके वोट बटोरने के लिए किए जाते हैं. ब्लॉट आउट, हाइड और कवर समथिंग कंप्लीटली, रिमूव समथिंग फ्रॉम विजन. दूर हटाना, अवांछित मानते हुए दृष्टि से ओझल कर देना. One foot in hunger and the other in the soul, you decide. The voter is oscillating like a pendulum between hunger and the voice of his conscience. He has to make a choice which one to give
वेटेज टू, मतदाता एक ओर, मतदाता के एक ओर भूख है, दूसरी ओर अंतरात्मा की आवाज है, उसे दोनों के बीच किसी एक का चयन करना है. एंग्विश ऑफ चॉइस, सीवियर मेंटल पेन अराइजिंग आउट ऑफ द सिचुएशन व्हेन वन हैज टू डिसाइड ऑन दीज लाइंस. द वोटर हैज टू अंडरगो द पेन एंड एगनी ऑफ मेकिंग अ चॉइस. ऐसी मनोवेदना या मनोव्यथा जो इस चयन की स्थिति से उत्पन्न होती है, मतदाता को चयन प्रक्रिया की वेदना से गुजरना पड़ता है. हियर वी हैव टू टेक नोट ऑफ अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ दिस पोएम. यहां हमें इस कविता के विषय में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात देखनी है जो इस नोट के रूप में दी गई है. महापात्र बिगिंस द पोएम ऑन अ नोट वे द पॉलिटिशियंस आर हेल्ड रेस्पॉन्सिबल फॉर द फेलियर ऑफ डेमोक्रेसी. एज ही मूव्स फर्दर ऑन विद द आइडिया, ही ब्रिंग्स द रीडर्स टू अ पॉइंट ऑफ अंडरस्टैंडिंग दैट द वोटर्स और द कॉमन मैन इज इक्वली रेस्पॉन्सिबल फॉर द फेलियर बिकॉज दे हैव नेवर मेड अ क्लियर चॉइस. Moreover, they are torn between the basic necessity of bread against the role of a responsible citizen whose vote makes an impact on the political system of the country. Mahapatra ne kavita ke aarambh mein is vichar ko mahatva diya hai कि प्रजातंत्र की असफलता के लिए राजनेता जिम्मेदार है. लेकिन जैसे जैसे वे इस सत्य के साथ आगे बढ़ते हैं, वे पाठकों को इस सोच पर ले आते हैं कि आम आदमी भी प्रजातंत्र की पराजय के लिए बराबर का जिम्मेदार है, क्योंकि उसने कभी भी स्पष्ट और सही निर्णय नहीं लिया है. वो सदैव भूख रोटी तथा नागरिक के अधिकार और कर्तव्यों के बीच में बंटता रहा. वो प्रत्याशी चयन का सही निर्णय नहीं ले पाया और उसके मत ने तदनुसार राष्ट्र की राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित किया. What the poet Sitakant Mahapatra has put before the readers or the critics is very significant, because there is truth on one side, there is another aspect of truth on the other side. So it is really very difficult to decide which truth is more true, because this is also true. The struggle for bread is true, and the struggle for an ideal political nation is also true. And the poor citizen, the poor harassed, tortured, tormented citizen of Orissa is torn between these two realities of life, both of which have created disaster in his life and in the end putting him in a state of question. They have put a big question mark before him that what have you decided and what has it led you to. Yahan par kavi Mahapatra ne bahut badi satya ki sthiti hamare samne paida kar di hai कि एक तरफ भूख या रोटी की चिंता है, दूसरी तरफ एक बहुत अच्छे राष्ट्र की चिंता है. और वो गरीब वोटर जिसके लिए अपनी रोटी की भी
बहुत बड़ी चिंता है, अपने प्रियजनों को मरते हुए देखने जैसी स्थितियां वो रोज फेस कर रहा है। ऐसी स्थिति में उसी के सामने ये सवाल भी खड़ा हो गया है कि वो कौन सा डिसीजन ले और कैसा डिसीजन ले, और ये डिसीजन उसे हर इलेक्शन प्रोसेस में फेस करना ही पड़ता है। इसलिए उसकी एंग्विश हर इलेक्शन प्रोसेस में देखी जाती है। वी सी दैट एवरी 5 years और वेन एवर देयर इज द इलेक्शंस आर ड्यू, द वेरी पुअर एंड हैरेस्ड एंड द वेरी पैथेटिक वोटर हैज टू फेस द सेम सिचुएशन। सो द पोएम द इलेक्शन इज बेस्ड ऑन द वेरी रियल कंडीशन दैट वॉज विजुअलाइज बाय सीताकांत महापात्र इन हिज ओन लाइफ टाइम। यहां हम देखते हैं कि कवि सीताकांत महापात्र ने अपने जीवन काल में जिस सत्य को देखा और जाना, उन्होंने उसी सत्य को यहां पर स्पष्ट रूप से बताने का प्रयास किया है। दिस इज द एंड ऑफ द पोएम द इलेक्शन। ये इस पोएम का अंतिम चरण था। यहां पर कवि ने अपनी कविता को समाप्त कर दिया है। थैंक यू, धन्यवाद।